गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज अपन पढ़ने जा रहे हैं पॉलीनोमियल की एक्सरसाइज नंबर 3.5, जिसके अंदर आपको दे रखा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रूट्स की नेचर क्या होती है, विकास समीकरणों के मूलों की प्रकृति के बारे में आज अपन पढ़ने जा रहे हैं। वहाँ पे वैल्यू होती है डी। अब डी क्या होता है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर डी की वैल्यू होती है b स्क्वायर माइनस 4ac। दैट मींस b स्क्वायर माइनस 4ac जो वैल्यू अपने पास आएगी वो कहलाएगी डी की वैल्यू। अगर डी की वैल्यू ग्रेटर देन 0 है, दैट मींस उसके जो रूट्स का नेचर होगा वो होगा रियल एंड अनइक्वल। रियल एंड अनइक्वल दैट मींस दो रूट्स आएंगे और दोनों ही डिफरेंट होंगे, ठीक है। देन नेक्स्ट में होता है d इज इक्वल टू 0। वहां पे रूट्स जो होंगे वो रियल एंड इक्वल होंगे। एंड थर्ड कंडीशन है जिसमें d इज लेस देन 0, दैट मींस वहां पे कोई भी रियल रूट्स आपके अवेलेबल नहीं होगा। अब अपन क्वेश्चन को करते हैं। क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहला क्वेश्चन अपन करना स्टार्ट करते हैं। उसके अंदर a b और c की वैल्यू पहले बता रहा है। a की वैल्यू है 2, b की वैल्यू है -3 एंड c की वैल्यू है 5। b स्क्वायर माइनस 4ac वैल्यू फाइंड आउट करें। -3 का स्क्वायर -4 इंटू 2 इंटू 5, 3 का स्क्वायर 9 माइनस 4 टू ज़ा 8, 8 5 ज़ा 40 माइनस 31 जो है आपका b की जो वैल्यू है वो लेस देन 0 है। दैट मींस नो रियल रूट्स, दैट मींस मूल वास्तविक नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर बात करते हैं a b और c की वैल्यू। a की वैल्यू है 2, b की वैल्यू है -4 एंड c की वैल्यू है +3। प्लस लिखने की आवश्यकता नहीं। b स्क्वायर माइनस 4ac की वैल्यू अपन फाइंड आउट कर रहे हैं। b स्क्वायर दैट मींस 4 का स्क्वायर माइनस 4 इंटू 2 इंटू 3, 4 का स्क्वायर हो गया 16 माइनस 4 टू ज़ा 8, 8 3 ज़ा 24। चलिए 24 माइनस 16 करते हैं, कितना बचता है? माइनस का 8। ये भी b इज लेस देन इक्वल टू लेस देन 0, सो नो रियल रूट्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपन थर्ड क्वेश्चन करते हैं। थर्ड क्वेश्चन के अंदर a b और c की जो वैल्यू होगी, a की वैल्यू होगी 2, b की वैल्यू होगी 1 एंड c की वैल्यू होगी -1। वैल्यू पुट करें b स्क्वायर माइनस 4ac के अंदर। b स्क्वायर दैट मींस 1 का स्क्वायर माइनस 2 इंटू 1 इंटू -1, 1 का स्क्वायर 1 माइनस माइनस प्लस एंड 2 1 जा 2, 1 और 2 3, दैट मींस b इज ग्रेटर देन 0, सो रूट्स आर रियल एंड unequal। सेम एज इट इज क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर a b और c की वैल्यू बताएं क्या होगी। a की वैल्यू होगी 1, b की वैल्यू होगी -4 और c की वैल्यू होगी 4। वैल्यू पुट करते हैं b स्क्वायर माइनस 4ac के अंदर। b स्क्वायर दैट मींस -4 का स्क्वायर। चलिए -4 का स्क्वायर माइनस 4, a की वैल्यू 1 एंड c की वैल्यू 4, 4 का स्क्वायर 16 माइनस 4 इंटू 4 16, दैट मींस 0। दैट मींस आपकी d की वैल्यू आई 0। सो यहाँ पे कहा जाएगा कि सो रूट्स आर रियल एंड इक्वल। दैट मींस जो रूट्स आएंगे आपके पास में वो दोनों ही रूट्स कैसे होंगे? इक्वल होंगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो आपके पास में हमेशा दो रूट्स आएंगे, दो से ज्यादा रूट्स आपके पास में अवेलेबल नहीं होंगे, आप नहीं फाइंड आउट कर सकते। चलिए 2 5 एंड 5, b स्क्वायर माइनस 4ac इज इक्वल टू b स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी? 5 का स्क्वायर माइनस 4 इंटू 2 इंटू 5, 25 माइनस 2 5 का 10, 10 मल्टीप्लाई 4 14, कितना बचेगा? -15। b इज लेस देन 0, सो नो रियल रूट्स। देन a b and c 3
-2 एंड 1/3 वैल्यू पुट करते हैं b स्क्वायर माइनस 4ac इज इक्वल टू b स्क्वायर की वैल्यू होगी -2 का स्क्वायर माइनस 4 इंटू a एंड c की वैल्यू 1/3 3 से 3 कैंसिल आउट 2 का स्क्वायर हो गया 4 माइनस 4 इज इक्वल टू 0 दैट मींस b इज इक्वल टू 0 सो रूट्स आर रियल एंड इक्वल। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 4।